जब तुमसे इत्तफाकन मेरी नजर मिली थी, अब याद आ रहा है शायद वो जनवरी थी। तुम यूं मिली दोबारा फिर माह फरवरी में, जैसे कि हम सफर हो तुम राह जिंदगी में। कितना हंसी जमाना आया था मार्च लेकर, राहे वफा पे थी तुम वादों की टॉर्च लेकर। बांधा जो अहदे उल्फत अप्रैल चल रहा था, दुनिया बदल रही थी मौसम बदल रहा था, लेकिन मई जब आई जलने लगा